वापसी का पहले से ही आए हैं। तो हम लोग हिडिंबा टेम्पल में आए थे, हरा भरा नेचर दिख रहा होगा वहाँ पे। 500 साल पुराना हिडिंबा टेम्पल है, वो आप देख सकते हैं। हिडिंबा टेम्पल मतलब हिडिंबा भीम की पत्नी थी। तो दोस्तों ये सब देवदार के वृक्ष है और यहाँ पे लोग नेचुरली उगे नहीं, मतलब पत्थर है नेचुरली, इतने बड़े बड़े हैं। ये सब यहाँ पे फोटो शूटिंग चल रही है।